आज मैं इस फ़ैन को रिपेयर करने वाला हूँ। सबसे पहले तो इसे फ़ैन को साफ़ करना होगा। अच्छे से साफ़ करके फिर आपसे मिलता हूँ। गाइस ये देखो मैंने इसे अच्छे से साफ़ कर लिया हूँ। चलो अब इसमें मोटर, बैटरी, पंखे वगैरह लगा देते हैं। ये देखो गाइस मैंने टेक्नोलॉजी की मदद से इसमें अच्छे से लगा लिया हूँ। गाइस ये पहले से जैसा आप सुंदर दिख रहा है। चलो इसका हवा देखते हैं कितना अच्छे तरीके से हवा देता है। सबसे पहले इसका बटन दबाकर चालू करना होगा। गाइस ये बहुत ही बेहतरीन हवा दे रहा है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो।